गरीबों, बहुत से लोग पूछते हैं कि मेरे गाड़ियों का इंश्योरेंस कितना है। सो पहले जब मेरे पास टोयोटा थी तो मुझे याद है मेरी गाड़ी का इंश्योरेंस $60 गाय को 18 गाड़ी। लेकिन अब मेरे 4 गाड़ियों का मंथली इंश्योरेंस $2200 और मेरे गाड़ियों का ईयरली टैक्स जो आता है प्रॉपर्टी $22,000 से जो है ज़्यादा मेरा प्रॉपर्टी टैक्स है। ये बहुत हाई गाड़ी है। एक गाड़ी की इस गाड़ी की आई थिंक 12,000 सो मोरल ऑफ द स्टोरी ये $60 इंश्योरेंस से सीधा $2200 इंश्योरेंस पे जाना इट्स ऑल अबाउट चॉइस। मैं वो कैमरे में भी खुश हूँ ये मैंने खुद को ज़लील किया। आई कैन डू दैट। इट्स ऑल अबाउट चॉइस जान। वो भी मेरी चॉइस थी कैमरे रखना।